नमस्कार किसान बंधुओं। विगत दिनों पानी के चलते हुए हम सोयाबीन में अपना आखिरी स्प्रे नहीं कर पाए थे। मौसम लगातार नहीं खुला था और बारिश लगातार हो रही थी, इसीलिए हमें मौका मिला तो हम डाल रहे हैं प्रायक्सर एक बहुत ही महत्वपूर्ण फंगिसाइड है सोयाबीन के लिए। और साथ ही हमें इल्ली का भी प्रकोप हमारी फील्ड में दिखा, इसीलिए हम इल्ली मार कीटानिल का उपयोग कर रहे हैं। तो ये दोनों का कॉम्बिनेशन बना के हम अपनी फील्ड में डाल रहे हैं। ये हमारा सोयाबीन में आखिरी स्प्रे है। और देखिए, बारिश के चलते हुए हमारी पूरी दवा धुल जाती है। अब हमें कितना नुकसान होगा ये तो वक्त ही बताएगा। ऐसा